आपने शायद ये आवाज आज पहली बार सुनी होगी, खासकर एक तारे से निकलते हुए, जो कि सुनने में बेहद अजीब लगती है। लेकिन इससे भी ज्यादा हैरानी की बात यह है कि ये तारा ऐसा अकेला तारा नहीं है, बल्कि ब्रह्मांड में ऐसे हजारों तारे हैं जो कि तरह तरह की आवाजें और तरह तरह की लाइट प्रोड्यूस करते हैं। अगर कोई इस तारे के मटेरियल को एक चम्मच में भरेगा तो उसका वजन धरती पर आकर अरबों टन होगा। लेकिन सवाल उठता है, ऐसा क्यों?